तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ लोगों के ऐसे ऐसे गजब के कारनामे जिसको देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाएंगे। नंबर 1, दिन दहाड़े इंग्लिश बोलना सीखे। पता नहीं यहाँ इंग्लिश सिखाया जाता है या डकैती। नंबर 2, पत्नी को मायके भेजने का जुनून पति में गजब की ऊर्जा और ताकत भर देता है। नंबर 3, मुसीबतें चाहे कितनी भी आए अपने लक्ष्य से ध्यान नहीं हटना चाहिए। नंबर 4, अरे यार ये कौन सा रास्ता जहां दुर्घटना होने से पहले सावधानी का बोर्ड लगा हुआ है। नंबर 5, यह है ठंडी में पढ़ाई करने का सबसे बढ़िया तरीका। नंबर 6, ये तो गजब का उपाय लगाया है, जब नगर पालिका गड्ढे ना भरे तो इसमें पेड़ लगा दे। बात तो सही है। नंबर 7, जब तक सहन कर सकते हो करो, बाकी एड्रेस बैनर पर दिया हुआ है। नंबर 8, ये तो गजब का संयोग है यार कि चोर के टी शर्ट ने ही बता दिया कि सही पकड़े हैं। नंबर 9, पिछले 14 दिनों से बिमल गुटखा नहीं मिलने पर युवक हुआ मानसिक अस्थिरता का शिकार। नंबर 10, भारत में खुल गया है पहली बार पबजी मेंटल हॉस्पिटल, लेकिन यहाँ इलाज पैसों से नहीं डायमंड लेकर किया जाता है। तो दोस्तों आपको इनमें से कौन सा वाला ज्यादा फनी लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।